हालत जंग के पीस टाइम के ना शहरी दिफा सिविल डिफेंस इज़ वार ओरिएंटेड एंड क्लासिफाइड डिपार्टमेंट। बेसिकली ये एक फोर्थ डिफेंस फोर्स ऑफ पाकिस्तान है। हमारा जो बुनियादी स्ट्रक्चर या ढांचा है उसका काम है कि पीस डेज़ में हम लोगों को प्रिपेयर करते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, वार ओरिएंटेड एंड डिज़ास्टर मैनेजमेंट ओरिएंटेड ट्रेनिंग्स हम देते हैं। इसमें 3.5 km तक वेरी ईज़िली आप सुन सकते हैं और नाइट में इसकी 5 km तक, और अगर बहुत ज़्यादा जैसा बिल्कुल ही एब्सोल्युटली आप कहते हैं ना कि खामोशी हो जाती है तो ये उससे भी 7 km और बियॉन्ड भी इसकी आप बआसानी सुन सकते हैं। पेशावर में 4 जगहों पे ऑलरेडी इंस्टॉल हैं। हर क्वार्टरली हम इनको ज़रूर चेकआउट करते हैं, इनकी देखते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस ठीक है, ये सही है। ऐसी कोई हालत नहीं है कि हम वॉर सिचुएशन में हम उसके लिए कर रहे हैं। ये हमारा एक रूटीन प्रोसेस है जिसमें हम ये चेक कर रहे हैं। अगर कोई एयरबोर्न थ्रेट हो तो फिर साइरन बजा के जनरल आवाम को मुतला किया जाता है ताकि वो अपनी ज़िंदगियों को महफूज कर सके। खिड़कियों के शीशों की बजाय आप लकड़ियों के तख्ते लगा दें, फौलादी शीट लगा दें और एमरजेंसी जो है लाइट का इंतज़ाम करें। उसमें खुश्क राशन रखें, वाटर कूलर रखें, और बिलखसूस अगर घर में कोई रेगुलर मरीज़ है तो उसकी इजाफ़ी मेडिसन उस कमरे में रखें ताकि जिस वक्त ये सायरन बजे तो आप लोग वहाँ पर पनाह लें।